Cough for more than 3 weeks when it becomes serious. कफ 2-3 दिन का नहीं, 3 हफ्ते का है। नॉर्मल कफ यूजुअली 7 से 10 दिन में ठीक हो जाता है। अगर कफ 3 हफ्ते से ज्यादा चल रहा है तो सिर्फ इन्फेक्शन नहीं हो सकता, एस्थमा, एलर्जी, टीबी, एसिड रिफ्लक्स या लंग प्रॉब्लम का साइन हो सकता है। 3 हफ्ते का कफ चेक करना जरूरी है। Share this reel, share it with someone who keeps coughing. Until next time.